Namaskar, good afternoon dear students and learners. I am Kusum Prasad and you all are watching us on eVidya channel number 10. And this is mathematics session. और आज हम chapter लेंगे quadratic equations के बारे में, जानेंगे समझेंगे. और इसे बताने के लिए हमारे साथ online माध्यम से जुड़ी हैं हमारी आज की expert, Ms. Savita Graak ma'am. ma'am आपका बहुत बहुत स्वागत करते हैं. नमस्कार जी. नमस्कार कुसुम जी और हमारे दर्शकों को भी नमस्कार जी. मैम हैं एकेडमिक कोऑर्डिनेटर गीता निकेतन आवासीय विद्यालय सलारपुर रोड कुरुक्षेत्र से. तो स्टूडेंट्स, हम बता देते हैं हमारे विभिन्न माध्यम कौन कौन से हैं, किस तरह से आप इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं, अपने फीडबैक साझा कर सकते हैं. आप हमें कॉल कर सकते हैं हमारे फ़ोन नंबर पर 8800440559 पर आप कॉल कर सकते हैं, और आप अपनी प्रतिक्रियाएं हमें ईमेल के माध्यम से भेज सकते हैं. हमारा ईमेल आईडी है dth.class10@cit.nic.in पर आप अपने सुझाव और अपने फीडबैक साझा कर सकते हैं. और इस सत्र को शुरू करने से पहले हम एक बहुत ही महत्वपूर्ण अनाउंसमेंट आपसे साझा करना चाहते हैं. वी आर प्राउड दैट इंडिया अज्यूम द G20 प्रेसिडेंसी एंड विल कन्वीन द G20 लीडर्स समिट फॉर द फर्स्ट टाइम इन द कंट्री इन 2023. अ नेशन डीपली कमिटेड टू डेमोक्रेसी एंड मल्टीलेटरिज्म, इंडिया G20 प्रेसिडेंसी वुड बी अ वॉटरशेड मोमेंट इन आवर हिस्ट्री as it seeks to play a very important role by finding pragmatic global solution for the well-being of all, and in doing so manifest the true spirit of Vasudhaiv Kutumbakam or the world is one family. तो आइए शुरुआत करते हैं आज का मैथमेटिक्स का ये सत्र. चैप्टर है क्वाड्रेटिक इक्वेशंस, और रुक करते हैं मैम की तरफ. जी मैम. जी कुसुम जी, जैसा कि आपने बोला कि हमारा आज का टॉपिक है क्वाड्रेटिक इक्वेशंस. हमारे स्टूडेंट्स ऑलरेडी पॉलिनोमियल्स के बारे में पढ़ चुके हैं. दे आल्सो हैव स्टडीड अबाउट क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल्स एंड देन क्यूबिक पॉलिनोमियल्स. तो क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल्स हमारे बच्चों ने पढ़ा है, उसी के आगे जब हम प्रोसीड करते हैं तो वी विल स्टडी अबाउट क्वाड्रेटिक इक्वेशंस. तो कैसे इक्वेशन को क्वाड्रेटिक इक्वेशन बोलेंगे, इसके लिए लेट अस डिफाइन द सेम. When a quadratic polynomial, जैसे कि हमने बोला कि quadratic polynomial जो हम already जानते हैं, तो एक बार recall कर लेते हैं कि कैसे polynomial को आप बोलते हैं quadratic polynomial. If I am writing x square plus 3x plus 2 or 7x square plus 10x plus 3, so this type of polynomials are known as quadratic equation. And what do I mean by this type of? That is highest power in both of these polynomials is 2. यानी ऐसा कोई भी polynomial जिस polynomial की degree होती है 2, उसे हम बोलते हैं quadratic polynomial. And if we equate the quadratic polynomial to 0, then it becomes a quadratic equation. So simply as we have written here two examples like x square plus 3x plus 2. So if we are equating this to 0, similarly the next one that is equated to 0, both of these will be known as quadratic equations. One thing is required, that if I am saying that this is the general form of a quadratic equation, that means ax square plus bx plus c equals to 0. This is a general quadratic equation. There is a condition that the coefficient of x square should never be 0. That is, a is not equals to 0. Kyunki agar a 0 ho jayega, then the coefficient of x square will become 0 and the term will totally eliminated. Then it will become only and only linear. So for quadratic, it is a must that the degree must be 2 and the coefficient of the same should not be 0. And the third thing is that these a, b and c, as it has been written here as well, that a, b and c, these are real numbers. Alright, so after studying about quadratic equation, let us see how to write a quadratic equation in its standard form. If I am writing any example, let me say it is 7 plus 3x minus x square equals to 0. So this is definitely a quadratic equation, but it is not in its standard form. So how can we write it in standard form? Let us study it. When we write the terms
in descending order of their degrees. As we can see that the degree of this term is 0, क्योंकि 7 के साथ वेरिएबल x नहीं है, that means it is clear that x raised to the power 0 is there. And here it is, the degree is 1, here the power is 2. So अगर हम इन्हें लिखते हैं highest power, after that the next one, after that the next one. इन डिक्रीजिंग ऑर्डर अगर हम पावर्स को अरेंज करते हैं, रीअरेंज करते हैं और सेम इक्वेशन को लिखते हैं इस फॉर्म में, देन इट इज नोन एज द स्टैंडर्ड फॉर्म ऑफ आवर क्वाड्रेटिक इक्वेशन. नाउ द वेरी फर्स्ट वी हैव बीन गिवन अ क्वेश्चन एंड व्हाट द क्वेश्चन इज, जो हमने अभी डेफिनेशन पढ़ी है, समझी है, उसके बिहाफ पर हम चेक करते हैं दैट द गिवन थ्री क्वेश्चंस दीज आर रिप्रेजेंटिंग क्वाड्रेटिक इक्वेशंस और नॉट. सो द वेरी फर्स्ट पार्ट, द क्वेश्चन गिवन हियर इज x plus 1 whole square. जैसा कि हमने अपनी previous class में, class 9th में, various algebraic identities पढ़ी हैं, as per that, we can apply the identity a plus b whole square here, and then we are getting a square plus b square plus 2ab. That is equals to x minus 3. On solving the same, we can rewrite it as x square plus 2x negative x, which becomes positive x, and plus 1 plus 3 which becomes positive 4 equals to 0. यानी हमने सभी वैल्यूज को लेफ्ट हैंड साइड पर जब लिखा और अपनी इक्वेशन को अगर हम कंपेयर करते हैं विद द जनरल क्वाड्रेटिक इक्वेशन, सो वी कैन क्लियरली सी कि ये इक्वेशन जो है क्वाड्रेटिक इक्वेशन है, बिकॉज द हाईएस्ट पावर इज 2 हियर, द डिग्री ऑफ दिस इज 2. इसी तरह से लेट अस डिस्कस द सेकंड पार्ट ऑफ द सेम. And what the statement is here? It is x minus 2 into x plus 1 equals x minus 1 into x plus 3. On multiplication, on the left hand side, we people are getting x square negative x negative 2 equals x square positive 2x negative 3. And as a result, hum bol sakte hain, it is negative 3x and positive 1 equals to 0. So in this equation, we can see that the terms containing the degree 2 have been eliminated. Yani ki abhi jo equation hamare paas hai, for that equation the degree is 1. Therefore, this is not a quadratic equation. Theek isi tarah se jaise humne first and second part discuss kiya hai, I hope that our viewer will be comfortable enough to solve the third part. Now let us proceed ahead. Okay. हम सीखेंगे कि किस तरह से हम रूट्स ऑफ क्वाड्रेटिक इक्वेशंस कैलकुलेट कर सकते हैं. एंड व्हाट डू वी मीन बाय रूट्स ऑफ क्वाड्रेटिक इक्वेशन, जैसा कि हमने व्हाइल स्टडीइंग क्वाड्रेटिक पॉलीनोमियल पढ़ा था, व्हाट आर द जीरोस ऑफ क्वाड्रेटिक पॉलीनोमियल, इन द सेम वे वी आर गोइंग टू स्टडी अबाउट द रूट्स, द वैल्यूज ऑफ एक्स विल बी नोन एज द रूट्स ऑफ गिवन क्वाड्रेटिक इक्वेशन. सो हियर इट इज roots of quadratic equation, and x is equal to alpha is said to be the root of the quadratic equation ax square plus bx plus c equals 0 if and only if alpha, this coefficient of x square a is not equal to 0, and if and only if alpha satisfies the given quadratic equation. Ek example ke form mein hum ise dekh lete hain. If I am writing x square minus 3x plus 2 equals to 0. This is a quadratic equation. और हम अपनी इस equation में अगर put करते हैं x is equal to 1. और हम check करना चाहते हैं क्या x is equal to 1 is a root of given quadratic equation or not. तो क्या करेंगे हम, in place of x we will put the same value. And we can see that we people are getting 1 minus 3 plus 2 equals 0. Which is 3 minus 3 equals 0, and we can see that this is a true statement that left and right hand sides are equal. Therefore, the given equation has x is equal to 1 as a root of the same. Yani x ki wo value, jo value put karne par hamare paas complete polynomial equals to 0 aa jata hai, aur hum bol sakte hain hamari equation satisfy ho jati hai, to hum bolenge ki yes, this is the root of given quadratic equation. अभी क्वाड्रेटिक इक्वेशन को सॉल्व करने के लिए, क्योंकि इक्वेशन हमारे पास है, लेट मी राइट दैट गिवन इक्वेशन इज 7x² + 10x + 3 = 0.
इक्वेशन इज गिवन टू अस, बट इस इक्वेशन को सॉल्व करने पर इसके रूट्स कैसे कैलकुलेट किए जाए। एक और चीज हम जरूर ध्यान रखेंगे दैट इफ द डिग्री इज टू, दैट मींस इफ द गिवन इक्वेशन इज क्वाड्रेटिक, देन इट विल हैव टू जीरोस एग्जैक्टली, टू रूट्स एग्जैक्टली, बट दोज टू रूट्स कैन बी इक्वल, कैन बी अनइक्वल, कैन बी रियल, कैन बी नॉन रियल। वो हम धीरे धीरे टॉपिक के साथ सीखेंगे कि इक्वल होंगे या नहीं होंगे, रियल होंगे या नहीं होंगे रूट्स ऑफ द गिवन इक्वेशन। सो इट इज डिस्कस करते हैं मेथड्स, किस तरह से हम अपनी इक्वेशन को सॉल्व कर पाएंगे, उसके लिए कौन कौन से मेथड्स हैं। तो सबसे पहले हमने जो मेथड यहाँ पर मेंशन किए हैं, दिस इज फैक्टराइजेशन मेथड। फैक्टराइजेशन मेथड इज वन जो हमने अपने प्रीवियस क्लास में भी एंड द टॉपिक पॉलिनोमियल्स जब हमने पढ़ा है बिफोर सम टाइम, उस टॉपिक में भी डिस्कस किया है। मेथड इज द सेम बट वी हैव टू अप्लाई दैट फॉर सॉल्विंग क्वाड्रेटिक इक्वेशन नॉट पॉलिनोमियल। एंड देन द नेक्स्ट मेथड इज कंप्लीटिंग द स्क्वायर मेथड, और कंप्लीटिंग द स्क्वायर मेथड की हेल्प से हम डिराइव कर सकते हैं द थर्ड वन विच इज नोन एज क्वाड्रेटिक फॉर्मूला। बेसिकली कंप्लीटिंग द स्क्वायर मेथड का यूज अभी, सिंस वी नो दैट 30% ऑफ द सिलेबस हैज बीन डिडक्टेड फ्रॉम आर एनसीईआरटी बुक्स, सो कंप्लीटिंग द स्क्वायर मेथड की हेल्प से क्वेश्चंस को सॉल्व करना अभी डिडक्ट कर दिया गया है, बट वी विल स्टडी द सेम जस्ट एंड ओनली टू नो कि किस तरह से क्वाड्रेटिक फॉर्मूला फ्रेम किया गया है। नाउ लेट अस प्रोसीड अहेड। ओके, सबसे पहला मेथड जो हमने डिस्कस किया दैट इज फैक्टराइजेशन मेथड। तो किस तरह से फैक्टराइजेशन मेथड से हम अपने क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं, लेट अस सी दैट। द गिवन क्वेश्चन इज 9x2। हम इन जनरल कंपेयर करते हैं ax2 + bx + c = 0। जनरल इक्वेशन से वैल्यूज ऑफ a इज 9, वैल्यू ऑफ b इज हियर, लेट अस राइट कैपिटल ABC हियर। इसका लॉजिक सिर्फ ये है कि हमारे क्वेश्चन में भी ए एंड बी यूज हो रहे हैं, सो हम कंफ्यूज ना हो, दैट्स व्हाई वी हैव मेंशन्ड इन कैपिटल्स। दिस इज द वैल्यू ऑफ बी एंड व्हाट इज सी, दैट इज ए बी। फैक्टर्स बनाते हुए हमें फोकस करना है कि हम मिडल टर्म को स्प्लिट करेंगे, एंड व्हाइल स्प्लिटिंग द मिडल टर्म हमें फोकस ये भी करना है कि इस तरह से स्प्लिट किया जाए कि सम जो है वो क्या आ जाए, दैट शुड बी द प्रोडक्ट ऑफ दीज टू, दैट मीन्स द प्रोडक्ट, दैट शुड बी द प्रोडक्ट ऑफ दीज टू, दैट मीन्स द प्रोडक्ट शुड बी 9ab एंड सम शुड बी द कोफिशिएंट ऑफ एक्स विच इज -3 इनटू ए प्लस बी। यानी मिडिल टर्म को इस तरह से हमें स्प्लिट करना है कि प्रोडक्ट 9ab आ जाए एंड द सम शुड बी -3a + b। सो दैट इज वेरी सिंपल, आप देख सकते हैं 9x2 -3ax -3bx, हमने मिडल टर्म को इस तरह से स्प्लिट किया है कि -3a एंड -3b इन दोनों की हेल्प से हमने मिडल टर्म को स्प्लिट किया। हम देख सकते हैं जब -3a और -3b को मल्टीप्लाई किया जाएगा तो अनडाउटेडली वी आर गेटिंग पॉजिटिव 9ab और ऑन एडिशन वी आर गेटिंग -3 इंटू ए प्लस b. So what we are getting finally after this, let us consider the first two and then the next two terms here. First two terms say 3 into x ko common liya ja sakta and then we are getting 3x minus a. 3x negative and 3x kyunki yahan se humne common liya, to a will be remaining inside by applying the distributive property. Similarly, from the second two or next two terms, we are taking this negative sign outside and b jo value hai, this b is also common from both of these terms. So we are getting -b into 3x -a. Next step par, ye clearly visible hai ki four terms, two terms mein convert ho chuki hai aur abhi in dono terms mein se jo common aa raha hai, that is 3x minus a into 3x minus b equals to 0. क्योंकि हमें बोला गया है कि हमें इक्वेशन को सॉल्व करना है, तो सॉल्व करने का मतलब है वी हैव टू फाइंड द रूट्स ऑफ गिवन इक्वेशन, एंड फॉर फाइंडिंग द रूट्स वी विल इक्वेट द फर्स्ट एज वेल एज द सेकंड फैक्टर टू जीरो। एज अ रिजल्ट वी आर गेटिंग x इक्वल्स a अपॉन 3 एंड y इज ऑल्सो b अपॉन x इज ऑल्सो इक्वल्स टू b अपॉन 3। दोनों जो रूट्स हैं दीज आर a अपॉन 3 एंड b अपॉन 3।
सिमिलरली अगर आपके पास क्वेश्चन थोड़ा सा सिंपलेस्ट फॉर्म में आता है, जैसे हम यहाँ देख सकते हैं कि हमें इस तरह से मिडल टर्म को स्प्लिट करना था कि आपके पास सम शुड बी 10 एंड द प्रोडक्ट शुड बी 7 × 3 विच इज 21. सो हम देख सकते हैं कि 10 के जो फैक्टर्स बनेंगे दीज विल बी 7 and 3 इटसेल्फ एंड मिडल टर्म कैन बी रीरिटन एज 7x + 3x फर्दर फर्स्ट टू टर्म्स एंड देन द नेक्स्ट टू टर्म्स. और जिस तरह से हम फैक्टर्स बनाते हैं, आपके पास फैक्टर्स सामने होंगे, दैट इज 7x + 3 × x + 1 = 0. ऑन इक्वेटिंग बोथ ऑफ दीज फैक्टर्स टू 0, वी आर एबल टू गेट बोथ ऑफ द जीरोज फ्रॉम द गिवन वैल्यूज. दैट मीन्स x = -3/7 एंड x = -1. लेकिन अभी हम थोड़ा सा लेवल ऑफ द क्वेश्चन अब करके डिस्कस कर रहे हैं, अपने क्वेश्चंस को सॉल्व कर रहे हैं, क्योंकि फैक्टराइजेशन मेथड हमने पहले से भी सिंपल क्वेश्चंस के लिए पढ़ा है. सो लेट अस डिस्कस द सेम फॉर सम होल्ड्स टाइप क्वेश्चंस. नाउ इन दिस क्वेश्चन अगेन वेरी सेम क्वेश्चन इट इज, जैसा अभी हमने यहाँ डिस्कस किया है, बट एक बार बिगिनिंग ऑफ द क्वेश्चन लेट अस डिस्कस टुगेदर. हम देख सकते हैं इन दिस क्वेश्चन द वैल्यू ऑफ ए इज 4, द वैल्यू ऑफ बी इज -2 × a² + b² एंड c = a² × b² यानी हमें मिडल टर्म को इस तरह से स्प्लिट करना है कि सम शुड बी इक्वल्स टू -2 × a² + b² एंड आवर प्रोडक्ट दैट शुड बी 4a² b² सो बिल्कुल ठीक है, बहुत आसान होता है, देखने में क्वेश्चंस टिपिकल होते हैं बट बहुत आसान होता है मोस्ट ऑफ द टाइम मिडल टर्म को स्प्लिट करना. आप सिंपली अगर इस सम को ओपन कर लेते हैं, आप सिर्फ -2 को अंदर मल्टीप्लाई करते हैं तो यू आर गेटिंग -2a² - 2b² और क्योंकि आपने सम को ही ब्रेकअप किया है तो ये तो क्लियर है, सम तो हमें अवेलेबल हो ही रहा है. एक बार इन दोनों का अगर आप प्रोडक्ट करके देखते हैं तो यू आर गेटिंग -(-) बिकम्स पॉजिटिव एंड फाइनल आंसर इज 4a² b² यानी मिडिल टर्म को आप किस तरह से स्प्लिट करेंगे, इट विल बी 4x² - 2a² x - 2b² x एंड +a² × b² Now this is the very first step of this question and I would like our viewers to solve this question on their own later and they can share the solution with us. Alright. The next question, what it is? We have to solve the quadratic equation again. The method is factorization again, but the question's typology has been changed this time. Some irrational numbers are also there. Root 7 is there. सो लेट अस सी कि हमें करना किस तरह से है. ये क्वेश्चन आपको ऐसे स्प्लिट करना है मिडिल टर्म को कि आपके जो दो वैल्यूज सोचेंगे उन दोनों वैल्यूज का सम शुड बी 4 बिकॉज द कॉफिशियंट ऑफ एक्स इज 4 हियर एंड द प्रोडक्ट दैट शुड बी 3√7 × -√7. तो हमारे पास प्रोडक्ट आना चाहिए -21 एंड द सम शुड बी +4. तो जैसे ही आप सोचते हैं कि ऐसे कौन से दो नंबर्स हैं जिनको मल्टीप्लाई करने पर आ जाए 21 एंड दैट शुड बी नेगेटिव एंड जिनको प्लस करने पर आ जाए +4, तो इमीडिएट हमारे पास दो आंसर्स आएंगे एंड दीज आर 7 and -3, +7 and -3. वाई +7? क्योंकि हमें सम का साइन चाहिए पॉजिटिव एंड द 7 and 3 इन दोनों में से 7 इज द बिगर वैल्यू, तो बिगर वैल्यू शुड बी विद द पॉजिटिव साइन. तो फैक्टर्स बनाते हैं, मिडिल टर्म को स्प्लिट करते हैं. नाउ वी आर गेटिंग दिस. जैसा कि हम जानते हैं कि फैक्टराइजेशन मेथड में हमने मिडिल टर्म को स्प्लिट कर दिया, उसके बाद जो दो और दो टर्म्स के पेयरिंग यानी टोटल 4 टर्म्स हमारे सामने जो हैं, अभी इन टर्म्स में से हमें क्या करना है, लेट अस फर्स्ट सी द फर्स्ट टू टर्म्स और देखते हैं इनमें से क्या कॉमन ले सकते हैं. बहुत डायरेक्टली तो आपको x दिखाई दे रहा है बट x के साथ ही साथ रूट 7 भी हम यहाँ से कॉमन ले सकते हैं क्योंकि 7 इज मेंशन हियर और आपको पता है कि 7 को लिख सकते हैं √7 का स्क्वायर. हियर द कोफिशिएंट ऑफ x इज 7, सो √7 स्क्वायर अगर आप इसे लिखते हैं तो √7 को भी हम कॉमन कंसिडर बिल्कुल करेंगे. और बचता क्या है, इन द फर्स्ट टर्म 3x एंड द सेकेंड टर्म x आप कॉमन ले चुके हैं 7 में से, √7 स्क्वायर के कारण
रूट सेवन हम कॉमन ले चुके हैं तो अंदर बचता है आपके पास रूट सेवन. एंड देन फ्रॉम द नेक्स्ट टू टर्म्स ओनली नेगेटिव साइन और नेगेटिव वन कैन बी कंसिडर्ड कॉमन एंड वी गॉट दिस. Now 3x plus root 7, 3x plus root 7, that means the next step becomes very easy. Yeah. And we got x equals negative root 7 upon 3, x equals 1 upon root 7. Hum rationalize bilkul kar sakte hain aur both of the roots are now root 7 upon 7 and negative root 7 upon 3. So after this, लेट अस प्रोसीड अहेड. फिर से एक क्वेश्चन है, सॉल्व करना है, फैक्टराइजेशन मेथड से करना है, बट दिस टाइम सम और प्रोडक्ट पर थोड़ा सा अलग तरीके से सोचना है. द सम शुड बी नेगेटिव 2a एंड द प्रोडक्ट a स्क्वायर माइनस b स्क्वायर. इमीडिएट हमारे a स्क्वायर माइनस b स्क्वायर देखते ही जो क्लिक होता है, अनडाउटेडली दिस इज a माइनस b इंटू a प्लस b. तो प्रोडक्ट के आपने फैक्टर्स कर लिए, अब सिर्फ यही सोचना है कि इनको किस तरह से, इन दोनों वैल्यूज को किस तरह से बैलेंसिंग करें कि नेगेटिव 2a बन पाए, सो दैट सम एंड प्रोडक्ट को बैलेंस करने की फॉर्म में हम मिडिल टर्म को स्प्लिट कर पाए. तो आप देखिए, अगर मैं लिखती हूँ मुझे चाहिए नेगेटिव 2a, तो अगर हम लिखते हैं नेगेटिव ऑफ दिस एंड पॉजिटिव ऑफ दिस, सोचना है तो हम क्या ले पा रहे हैं, क्या हमें मिल रहा है. वी आर एबल टू गेट पॉजिटिव और वो भी 2b. तो हम क्या करते हैं, हम दोनों वैल्यूज को ही नेगेटिव ले लेते हैं. जैसे ही आपने दोनों वैल्यूज को नेगेटिव लिया, दोनों ही फैक्टर्स को नेगेटिव लिया, सो यू विल डायरेक्टली बी गेटिंग व्हाट वी नीड इन दिस क्वेश्चन, यानी नेगेटिव a, पॉजिटिव b, नेगेटिव a एंड नेगेटिव b. क्लियरली b एलिमिनेट हो रहा है और एज सम हम नेगेटिव 2a ऑब्टेन कर पाएंगे. यानी हमने मिडल टर्म नेगेटिव 2a के प्लेस पर जो लिखना है वो ये दोनों फैक्टर्स होंगे, नेगेटिव a माइनस b इंटू x एंड नेगेटिव a प्लस b इंटू x, एंड देन जो भी आपका प्रोडक्ट है दैट विल बी रिटन डायरेक्टली. क्योंकि हम फैक्टराइजेशन मेथड से कर रहे हैं तो आपको देखने में लग सकता है कि नहीं है क्वेश्चन, बट द सेम क्वेश्चन कैन ऑल्सो बी सॉल्व बाई यूजिंग द क्वाड्रेटिक फार्मूला. एंड द क्वाड्रेटिक फार्मूला वी विल डेफिनेटली लर्न इन आर नेक्स्ट सेशन, एंड देन वी विल डिस्कस द सेम क्वेश्चन और वन और टू आउट ऑफ दीज, कि किस तरह से क्वाड्रेटिक फार्मूला से भी हम इन क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं. अभी के लिए लेट अस डू द सेम. बिल्कुल मैम. मैम बाकी के क्वेश्चंस जो स्टूडेंट्स के ऊपर छोड़ देते हैं कि वो कुछ प्रैक्टिस करें और इसको हम कंटिन्यू करेंगे अगले सत्र में. मैम जी. मैम जी बिल्कुल. लेट अस सम दिस क्वेश्चन अप और इसके बाद ओके मैम आई विल गिव सम असाइनमेंट टू आवर स्टूडेंट्स, दे विल हैव टू सॉल्व दैट. ओके ओके मैम जी. तो ए प्लस बी कॉमन यहां से आ सकता है कुसुम जी, और फ्रॉम हियर हमारे व्यूअर्स इस क्वेश्चन को बहुत इजीली सॉल्व कर सकते हैं. इट इज एक्स माइनस ए प्लस बी इंटू एक्स माइनस ए, क्योंकि यहाँ पर नेगेटिव साइन इज आउटसाइड द ब्रैकेट, देन इट विल बिकम नेगेटिव बी. एंड फ्रॉम बोथ ऑफ दीज वी कैन इजीली कैलकुलेट द वैल्यूज ऑफ एक्स विच आर पॉजिटिव ए, पॉजिटिव बी एंड ए माइनस बी. जी मैम. अब कुछ क्वेश्चंस हैं. जी जी. दिस क्वेश्चन देन सेल एंड वी कैन सम दिस लेक्चर अप हियर. ओके मैम. थैंक यू सो मच मैम. आपने इक्वेशंस बताए हमारे स्टूडेंट्स एंड लर्नर्स को. हमें उम्मीद है कि वो इसे सॉल्व करेंगे और हमें भेजेंगे. आपका बहुत बहुत शुक्रिया मैम. जी थैंक यू. स्टूडेंट्स एंड लर्नर्स, जाने से पहले हम बताना चाहते हैं एनसीईआरटी टेक्स्ट बुक्स रिलेटेड इन्फॉर्मेशन. एनसीईआरटी टेक्स्ट बुक्स फॉर 2023-24 आर अवेलेबल थ्रू आउट द कंट्री एंड दीज टेक्स्ट बुक्स मे बी परचेज डायरेक्टली फ्रॉम द एनसीईआरटी सेल काउंटर्स लोकेटेड एट न्यू दिल्ली, अहमदाबाद, बेंगलुरु, कोलकाता एंड गुवाहाटी. एंड दीज सेल काउंटर्स विल बी फंक्शनल ऑन ऑल द वीक डेज इंक्लूडेड गेजेटेड हॉलीडेज सैटरडेज संडेज फ्रॉम 9:30 AM टू 6 PM. एंड यू मे ऑल्सो प्लेस ऑर्डर फॉर द बुक्स ऑनलाइन फ्रॉम आवर वेबसाइट ncertbooks.ncert.gov.in. एंड दीज बुक्स विल बी delivered at your doorstep without any delivery charges. And if you want the soft copy of the books in PDF version, you can also download from Diksha e-Parshala website and mobile app.
So dear students and learners, please visit the website ncert.nic.in to know more about the authorized vendor. और इसी के साथ हमारा आज का जो मैथमेटिक्स का सत्र था यहीं संपन्न होता है, लेकिन आप बने रहिए ई विद्या चैनल पे, क्योंकि कुछ ही पलों में आप जानेंगे सोशल साइंस के चैप्टर के बारे में। कक्षा 10 के विद्यार्थियों के लिए होगा ये सत्र, तो आप ज़रूर बने रहिए ई विद्या चैनल पर और देखते रहिए हमारा ये ज्ञानवर्धक और रोचक सत्र। और हमें दीजिए इजाज़त, नमस्कार।